हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ योगी कंठी का एक ऐसी दवाई जो कि आपके थ्रोट रिलीफ में आपको आराम देगी। इसके बारे में पूरी जानकारी चलिए जानते हैं। यह एक क्या है, सूकेबल दवाई है जो कि आप इजीली जो है आप च्युइंग कर सकते हैं इसको, या मुंह में रख सकते हैं आप इस दवाई को। ठीक है, तो आयुर्वेदिक दवाई है, मेडिसिन जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और आपके गले में या तो खराश हो, गले में कोई भी इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है, तो बहुत असरकारी औषधि है। मैं इसको मैंने इसको कई लोगों को रिकमेंड किया है, यूज़ किया है इसको दवाई को। जो लोग बहुत ज़्यादा एंटी बैक्टीरियल इन्फेक्शन वाली दवाइयाँ मेडिसिन लेते हैं, एलर्जिक मेडिसिन मेडिसिन लेते हैं, जो एलोपैथिक लेते हैं, तो एक बार इसको भी आप यूज़ करके देखिए। बहुत बेहतरीन मेडिसिन है ये। तो इसमें क्या है कि बेसिकली मुलेठी मुलेठी सत्व, सौंठ, जायफल, तुलसी और शीतल चीनी और अजवाइन का सत्व, पुदीना तेल, लौंग, कपूर, बबूल की गोंद, ये इन सब से मिलकर के बनी होती है ये जो दवाई है। ठीक है, तो इसको लेने के लिए बेसिक वो जो फ़ायदे होते हैं इसके, वो फ़ायदे होते हैं जैसे निगलने में कोई परेशानी हो रही हो, आवाज़ ख़राब हो रही हो, ठीक है, तो गले में दर्द हो रहा हो या गले में कफ की प्रॉब्लम हो, तो इससे इस मेडिसिन को लेने से आपको बहुत बेनिफिट मिलेंगे। योगी कंठी का किसी भी आप जनरल मेडिकल स्टोर पे जाएंगे तो ये सभी जगह पे अवेलेबल है ये मेडिसिन। तो आप जो जितनी भी ज़्यादा कॉस्टली मेडिसिन खाते हैं, तो एक बार आप इसको यूज़ करके देखिए। दिन में बस आपको 2 से 4 टैबलेट जो है दिन में 3 बार खानी है आपको। इसको बस मुंह में रखना है आपको, इसको पानी नहीं पीना उसके बाद में। और ये आपके जो है थ्रोट में बिल्कुल रिलीफ देगी आपको। जीएमपी सर्टिफाइड कंपनी है ये आयुर्वेदिक पिल्स की। और इसकी जो प्राइस की बात करते हैं अपन, ये जैसे छोटी वाली है ये, तो 45 रुपीज़ में ये आपके जो है 70 पिल्स आती है इसके अंदर। 70 गोलियां आपको मिल जाएगी 45 रुपीज़ में आपको इसमें। और ये देखिए कंप्लीट इसमें इसके अंदर लिखा हुआ है। ठीक है, मुलेठी सत्व, सौंठ, जायफल, तुलसी, शीतल चीनी, बबूल की गोंद, पुदीना तेल, लौंग, कपूर, ये सब चीज़ें आपको इसमें मिल जाएगी। तो एक बार फ्रेंड इसको यूज़ करिए। यूज़ करने के बाद अगर आपको बेनिफिट मिलता है तो मुझे कमेंट करके बताइए। ठीक है, तो आप इसको कहीं से भी आप इसको परचेज़ कर सकते हैं, किसी भी वेबसाइट पे जा कर के या कहीं भी जा कर के। और आपको ये ऑनलाइन भी अवेलेबल मिल जाएगी गोली। मैं इसको पर्सनल किसी प्रोडक्ट का मैं रिव्यू नहीं कर रहा हूँ, या प्रोडक्ट का मतलब मैं किसी का रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। बस ये मैंने यूज़ किया है तो आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूँ। आप लोगों को जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें प्लीज़। थैंक यू वेरी मच। और प्लीज़ यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए फ्रेंड। थैंक यू।